ले अब खुद की पीठ नहीं खोजा पा रहे हो, क्या फायदा कानून के हाथ लंबे होने का। बुलवाओ तो सब फालतू मारते। इंस्पेक्टर साहब तुम हो, तुम्हारा कानून अंधा है। तो फिर तू नंगा क्यों नहीं आया? अरे ना कानून अंधा, पहले ये बता बात क्या। इंस्पेक्टर साहब ये मेरी बीवी है। वो मेरी बीवी बदले आए सबको दिखाता फिर रहा पहाड़ू तेरी इनाम में निकली। इंस्पेक्टर साहब बात को समझो, मेरी बीवी सेफ नहीं है। मेरी खुद सेफ नहीं है भैया, अभी ले जा रहे हैं, छीन कर लाया हूँ। इंस्पेक्टर साहब इनका मतलब है ना, कल रात हमारे घर से 2 अनजान बंदे निकले। अरे ये तो तुम तो फिर भी ठीक हो भाभी जी, इंस्पेक्टर साहब ने अपने घर में छापा मारा, उनके खुद के घर में 6 निकले। नहीं मानूंगा। फिर तो तुम टिकट काटो। और जो 2 लड़के तुम्हारे घर से निकले हैं उनमें से तुम किसी को जानती हो? एक तो बिल्कुल तुम्हारी तरह था। अब इंस्पेक्टर मैं तेरा खून पी जाऊंगा। मुझसे दूर रहिए, मेरे अंदर वैसी खून नहीं, मेरे तो खुद यार बोतलों से चढ़ा। पर वो गुंडा तुम्हारे तरह सेम कैसे है? कागज पे बनाया, तुझे दिक्कत है? एक ही लात में दौड़ा।